नीमच में बारिश का दौर थमते ही अब शहरवासी समूचे शहर में उड़ते धूल के गुब्बारों से परेशान हो रहे हैं। शहर के घनी आबादी वाले क्षेत्र मूलचंद मार्ग की जहां ज्ञान मंदिर रोड पर स्थित पानी की टंकी से मूलचंद मार्ग से बस स्टैंड तक का सड़क का हिस्सा पूरी तरह से जर्जर होकर गहरे गड्ढे हो गए हैं, जिससे दिन भर धूल के गुब्बार उड़ने से लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, जिसके कारण यहां के रहवासी खांसी एवं एलर्जी जैसी बीमारियों से ग्रसित हो रहे हैं। लेकिन जनप्रतिनिधियों द्वारा कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है। वहीं वाहन चालकों को भी इस समस्या से जूझना पड़ रहा है। सड़क का रुका हुआ निर्माण कार्य राहगीरों के साथ साथ अब सड़क के आसपास दुकानदार सहित वहां रहने वाले लोगों को परेशानी का कारण बन गया है। यहां रहने वाले लोगों को स्वास्थ्य के लिए भी खतरा बनता जा रहा है। यहाँ पर बैठ नहीं सकते, खड़े रहने की तो बहुत दूर की बात है। मेरी दुकान में इतना धूला जम जाता है, ग्राहक आते हैं कहते हैं कि पुराना सामान बेच रहे हैं आप। अभी 4 दिन पहले ही सामान आया, उसमें इतनी डस्ट जम गई है, इतनी धूल है कि इतने परेशान होना पड़ता है। ग्राहक को सामान नहीं बेच पाते हैं कि बोले पुराना माल बेच रहे हैं आप। अस्थमा की बीमारी हो रही है, मेरे पिताजी को अस्थमा की शिकायत हो गई है। गिट्टियाँ इतनी बिखरी हुई हैं कि उड़ उड़ के टायर के टायर्स गाड़ी के डायरेक्ट सर पे आंख में लगती, नुकसान हो सकता है। हम इतनी गिट्टी उड़ रही, इतनी धूल उड़ रही, इसकी कोई हद नहीं। कल एक बच्चा स्कूल जा रहा है, वो घायल हो गया इसकी गिट्टी उड़ने से। और दमे की बीमारी है, कल इनका कांच फूट गया हमारी दुकान में, तो कितना धूला आ रहा है। और इस आबादी को मतलब रघुराज के टाइम का ये मना है, ये मूलचंद नहीं मार्ग, ये धूलचंद मार्ग हो गया है। बस स्टैंड से वहाँ तक देखो आप, इतनी धूल उड़ रही है और इतनी गिट्टी उड़ रही, इसकी कोई हद नहीं। गाड़ियाँ स्लिप हो रही, बच्चे मतलब गिर रहे हैं, कुछ भी हो रहा है, मगर कोई सुनना ही करने वाला नहीं। और हमारे चाचा जी को अस्थमा का है, इतनी धूल उड़ रही, इसकी कोई हद नहीं। कहाँ अस्पताल लिया उनको, मतलब बहुत बीमार हो रहे हैं लोग, इतना धूल उड़ रहा है, इसकी कोई हद नहीं। हम दुकान पे कितनी सफाई करें, हमारा नया दुकान ऐसा लग रहा है पुराना सामान हो गया, क्योंकि आबादी वाला क्षेत्र है पूरा। मतलब इतनी गाड़ी निकली देखो भी, इसकी कोई हद नहीं। और धूल इतनी उड़ती, इसकी मतलब धूलचंद मार गई है, बाकी में कुछ नहीं। वो बच्चे इतने बीमार हो रहे, इसकी कोई हद नहीं। खांसी, सर्दी, जुकाम और धूले से। इस मार्ग सबसे व्यस्तम मार्ग हमारा ये मूलचंद मार्ग है। इस मार्ग से आप ये देखो बस स्टैंड से लेके वो गार्डन स्कूल तक इतने गड्ढे हैं। यदि कोई बेचारा मरीज खारी कुएं से यहाँ आए, ये दोपहर ले जाना हो, तो बेचारा वो आधे रास्ते में यहीं तबाह हो जाए। पहली बात तो क्योंकि 1 घंटा 1.5 घंटा लगता है, इतने गड्ढे हैं। और क्या बताएं, धूला मतलब इतना है कि बच्चों को मतलब कई तरह की बीमारी हैं, सर्दी जुकाम, दमा, अब बुजुर्गों को दमे की बीमारी, और खास करके ठंड के मौसम में दमे की बीमारी सबसे ज़्यादा होती है। वॉइस ऑफ एमपी के लिए मुश्ताक अली की रिपोर्ट।